أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها النبي قل لأزواجك وبناتك ونساء المؤمنين يدنين عليهن من جلابيبهن ذلك أدنى أن يعرفن فلا يؤذين وكان الله غفورا رحيما. صدق الله العظيم. یہ سورۃ الاحزاب چل رہی تھی اور اس کے 7 رکوع مکمل ہو گئے تھے آیت نمبر 58 تک. اب سبق شروع ہو رہا ہے آیت نمبر 59 سے. یا ایوہ النبی, اس کے نیچے لکھیں خطاب ہشتم. ہشتم کس کو کہتے ہیں؟ آٹھواں خطاب برائے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم, قل, آپ کہہ دیجئے, لازواجہ کا, اپنی بیویوں سے, و بناتے کا, اور اپنی بیٹیوں سے. بنات جمع آیا ہے. معلوم ہوا کہ اللہ کے آخری پیغمبر کی بیٹیاں ایک سے زیادہ ہیں. کتنی بیٹیاں ہیں؟ 4 بیٹیاں ہیں. 4 بیٹیاں ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی. ونساء المؤمنین, اور کہہ دیجئے ایمان والی عورتوں سے. کیا کہہ دیجئے؟ یدنین علیہن, کہ وہ لٹکا کر رکھیں اپنے اوپر, من جلابیبہن, بڑی بڑی چادریں. بڑی بڑی چادریں اپنے اوپر لٹکا کر رکھے, مطلب یہ کہ مکمل ساتر لباس ہونا چاہیے, حجاب والا. بات سمجھ گئے؟ ذالک ادنا, لکھے ثمرہ حجاب. ثمرہ حجاب, یہ طریقہ زیادہ قریب ہے یا مناسب ہے. اَن یعرفنا, کہ ان کو پہچان لیا جائے, فلا یؤذین, لہٰذا ان کو تکلیف نہ دی جائے. اگر یہ پاکیزہ عورتیں, عزت والی عورتیں, جب یہ طریقہ اختیار کر لیں, کون سا طریقہ؟ حجاب والا, بڑی چادروں والا, تو اس کا نتیجہ یہ ہوگا کہ کوئی ان کو ستائے گا نہیں. اس لیے کہ آپ حضرات نے پڑھا ہوگا کہ اس زمانے میں جو اوباش, آوارہ قسم کے یہ جو مشرکین تھے, کافر وغیرہ, یہ باندیوں کے ساتھ چھیڑ چھاڑ کرتے تھے, ان کو ستاتے تھے. اور جو باندیاں ہوتی تھیں, چونکہ وہ حجاب نہیں کرتی تھی, یہ ایک فرق تھا اس زمانے میں کہ آزاد عورت اور باندیوں میں جو مابہل امتیاز تھا وہ چہرے کے حجاب کا تھا. سمجھ گئے؟ تو جس کے چہرے پر حجاب نہ ہوتا تو وہ سمجھ جاتے کہ بھئی یہ تو ایک کوئی عام باندی ہے, تو اس سے چھیڑ چھاڑ کرتے تھے. لیکن اگر کوئی باپردہ باحجاب عورت ہوتی تو سمجھ جاتے کسی عزت دار گھرانے کی عورت ہے, اور ان سے چھیڑ چھاڑ کا مطلب یہ ہے کہ پھر خیر نہیں ہے ہماری. تو دیکھیں, حجاب یہ انسان کے لیے ایک حفاظت کا ذریعہ تھا, ایزا سے بچنے کا ذریعہ تھا. وَكَانَ اللَّهُ غَفُورًا رَّحِيمًا, اور اللہ کی ذات بخشنے والی, رحم کرنے والی ہے. لَئِن لَّمْ يَنْتَهِ الْمُنَافِقُونَ, لکھیں زجر منافقین. اگر یہ منافقین باز نہ آئے, وَالَّذِينَ فِي قُلُوبِهِم مَّرَضٌ, اور وہ لوگ جن کے دلوں میں مرض ہے, لکھیں عشق کا. کس کا؟ عشق, معاشقے کا. بعض لوگوں کا یہ کام ہوتا ہے نا, وقت سے پہلے عشق بازیاں کرتے ہیں. اور والمرجفون فی المدینہ, اور جو بری خبریں اڑاتے ہیں شہر میں. تین قسم کے لوگوں کا تذکرہ کیا, ایک منافقین, ایک وہ جن کے دلوں میں مرض ہے, تیسرا جو مدینہ میں غلط خبریں اڑاتے ہیں, پھیلاتے ہیں. فرمایا اگر یہ باز نہ آئے, لَنُغْرِيَنَّكَ بِهِمْ, تو پھر ہم ضرور بِضرور تم لوگوں کو مسلط کر دیں گے, بِهِمْ اَيْ عَلَيْهِمْ, ان پر, یعنی مسلمانوں کو ان پر کیا کر دیں گے؟ مسلط کر دیں گے. ثُمَّ لَا يُجَاوِرُونَكَ فِيهَا, پھر وہ نہیں رہیں گے تمہارے پڑوس میں, فِيهَا, اس مدینے میں, مدینہ میں نہیں رہ سکیں گے پھر, الا قلیلا, مگر بہت تھوڑا, پھر زیادہ عرصہ نہیں رہ سکیں گے یہ لوگ. ملعونین, ان پر لعنت برسائی گئی. اینما سقفو, کہ جہاں کہیں بھی پائے جائیں, اخذو, پکڑے جائیں گے, وقتلو تقتیلا, اور برے طریقے سے قتل کر دیے جائیں گے.
समझ में आ गए। तो जो मुआशरे में बिगाड़ का बाइस होता है वो खुलेआम छोड़ने के काबिल नहीं है कि जानवर की तरह घूम रहा है वो, तो उसको पाबंद किया जाए। अगर पाबंद ना हो तो जहाँ मिले उसको पकड़ के वहीं पे टांक दिया जाए, ये कानून में ये तरीक़ा इख्तियार करेगा। लोग नहीं, सुन्नतुल्लाह फिल्लदीन खलौ मिन क़ब्लु, ये अल्लाह का तरीक़ा है या अल्लाह की आदत है, फिल्लदीन उन लोगों में भी, खलौ मिन क़ब्लु जो इससे पहले गुजर गए, पिछली उम्मतों में भी जो इस किस्म के शरारती लोग थे उनके लिए यही उसूल था कि अगर वो शहर में औरतों से छेड़छाड़ करते और गलत खबरें फैलाते तो उनके लिए यही हुक्म था कि उनको पकड़ के सज़ा दी जाए। वलन तजिद अली सुन्नतिल्लाह तब्दीला, और आप हरगिज़ नहीं पाएंगे अल्लाह के तरीक़े में कोई तब्दीली। यसअलुकन्नासु अनिस्सा लिके तख़वीफ़ उख़रवी, ये लोग आपसे पूछते हैं क़्यामत के बारे में, अय वक़्तिस्सा, कि क़्यामत का वक्त हमें बता दे, कोई टाइम बता दे। कुल आप कह दीजिए, इन्नमा इल्मुहा इंदल्लाह, बेशक उसका हतमी इल्म तो अल्लाह के पास है, वमा युदरी का, और आपको नहीं पता, नीचे लिखे बेवक्त क़ियामहा, क़्यामत के कायम होने का वक्त आपको भी नहीं पता, अल्लाह के पैगंबर को भी नहीं पता कि क़्यामत के कायम होने का वक्त क्या है। लअल्लस्सा'ता तकूनु क़रीबा, मुमकिन है कि क़्यामत करीब हो। इन्नल्लाह लअनल काफिरीन, लिखे कैफियत अज़ाब, बेशक अल्लाह पाक ने लानत फरमाई काफिरों पर, वअअद्दा लहुम सईरा, और उनके लिए तैयार कर रखा है जलाने वाला अज़ाब, सईर जलाने वाला। खालिदीन फ़ीहा अबदा, इस हाल में कि उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे, ला यजिदूना वलियन वला नसीरा, नहीं पाएंगे वलियन न कोई दोस्त यार, वला नसीरन और न कोई मददगार। यौम तुक़ल्लब वुजूहुहुम फिन्नार, उस दिन उलट पुलट किए जाएंगे उनके चेहरे, क्या किए जाएंगे, उलट पुलट किए जाएंगे उनके चेहरे, फिन्नारे आग में। आपने देखा होगा ये जो बारबेक्यू करते हैं ना सीखों वाले, वो कभी सीख ऐसे करते हैं कभी ऐसे करते हैं, है ना, चेक करते हैं कहाँ से पक गए। देखिए तशबीह भी उस अंदाज की, उनके चेहरे उलट पुलट किए जाएंगे आग में। यकूलू नयाली तना, ये लोग कहेंगे हाय अफसोस हम पर, काश के हम लोग, अतान अल्लाह व अतान रसूल, अल्लाह की इताअत कर लेते और रसूल की इताअत कर लेते। वकालू रब्बना सबब गुमराही, और कहेंगे ए हमारे रब, खुद इकरार करेंगे ए हमारे रब, इन्ना अताना सादतना, बेशक हमने इताअत की अपने सरदारों की, सादतना सरदारों की, वकुबरा अना और अपने बड़ों की, फाज़ल्लूना सबीला, उन्होंने हमें सही रास्ते से भटका दिया। रब्बना आतिहिम ज़िफ़ैन मिनल अज़ाब, ए हमारे रब उन्हें दुगना अजाब दे दे। अब हम भी फंस तो गए लेकिन कम अज़ कम हमारी तशफ़ी के लिए इतना हो कि अगर हमें एक पड़े तो उनको दो पड़े, दुगना अजाब दे दे उनको। वलअनहुम लअनन कबीरा, और ए अल्लाह उन पर बड़ी लानत फरमा, लानत अल्लाह की रहमत से दूरी को कहते हैं, खूब दूर फरमा दे। या अय्युहल्लज़ीन आमनू, लिखे नवा हुक्म बराए मोमिनीन, ए ईमान वालों, ला तकूनो, तुम मत बनो, कल्लज़ीन उन लोगों के मिसल यानी बनी इसराइल के, आज़ाऊ मूसा, जिन्होंने मूसा अलैहि सलाम को सताया तकलीफ़ दी, फ़बर्रअहु अल्लाहु मिम्मा क़ालू, बस अल्लाह पाक ने बरी उस ज़िम्मा कर दिया मूसा अलैहि सलाम को, मिम्मा उस इल्ज़ाम से, क़ालू जो इन्होंने लगाया। आपने तफसीर में पढ़ा है कि ये मूसा अलैहि सलाम के लिए नाज़ेबा बात कहते थे कि चूँकि वो खुल्लम खुल्ला सब के सामने गुसल नहीं करते थे तो कहते थे इन में कोई मर्दाना ऐब है, ऐब है, जब ही तो ये छुप के गुसल करते हैं, हालांकि वो तो पैगंबर तबई हया पर ज़िंदगी गुजारता है। वकान इंदल्लाह वजीहा, और थे वो अल्लाह के नज़दीक वजीहन मुअज़्ज़ज़, वो तो मुअज़्ज़ज़ थे। या अय्युहल्लज़ीन आमनू, लिखे उसूल कामयाबी, उसूल कामयाबी, ए ईमान वालो, इत्तकुल्लाह, नंबर एक
डरो अल्लाह से, वकूलू कौलन सदीदा, और कहो दुरुस्त बात। युस्लिह लकुम अमालकुम, लिखे समरा नंबर एक। समरा नंबर, नतीजा क्या होगा? अल्लाह पाक तुम्हारे लिए तुम्हारे अमाल को दुरुस्त कर देंगे। वयग़फिर लकुम ज़ुनूबकुम, समरा नंबर दो, और तुम्हारे लिए तुम्हारे गुनाहों को बख्श देंगे। वमन युति अल्लाह व रसूलहु, और जो इताअत करे अल्लाह और अल्लाह के रसूल के, फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़ान अज़ीमा, तो इसने बड़ी कामयाबी को हासिल कर लिया, बड़ी कामयाबी को यानि जन्नत को। इन्ना अरज़नल अमानता, लिखें इंसान का मुकल्लफ होना, इस पर उन्वान लिखें। बेशक हमने पेश की अमानत, अमानत के नीचे लिखें अहकाम। क्या चीज़? अहकाम, यानि जो अहकामाते तकलीफियाँ हैं ना, जिसकी वजह से एक इंसान मुकल्लफ बनता है। अहकाम से मुराद वो है दोस्तों। अल्लाह पाक फरमाते हमने ये अहकामात पहले पेश किए किस पर? अलस्समावाति वल अर्ज़ वल जिबाल, आसमान व ज़मीन और पहाड़ों पर। इसके नीचे लिखे इनमें कुछ शुऊर पैदा करके, ये ज़रूरी है, इसलिए कि जमादात वो तो क्या है, लायअक़ल है, तो उन पर अहकामाते तकलीफिया को पेश करने का कोई फ़ायदा ही नहीं है, समझ गए? इसलिए ज़रूर लिखेंगे कि पहले अल्लाह ने उनमें कुछ शुऊर पैदा किया, समझ दी, फिर अल्लाह पाक ने पेश किए। लेकिन फ़अबैना अन यहमिलनहा, उन्होंने इस बोझ को उठाने से माजरत की, इनकार किया। वह अशफ़क़ मिन्हा, और उससे घबरा गए। वहमलहा अलइंसान, इंसान ने इस ज़िम्मेदारी को उठा लिया कि जी हम तैयार हैं इस मुकल्लफ बनने के बोझ को लेने के लिए। इन्नहू, हु के नीचे लिखे बादल इल्तिज़ाम, बेशक इसको कबूल करने के बाद। काना, काना के नीचे लिखे बमाना सारा, ये इंसान क्या हो गया? ज़लूमन जहूला, ये ज़ालिम और जाहिल हो गया। ज़लूमन के नीचे लिखे फिल अमलियात, किसमें? अमलियात, अमाल में ये ज़ालिम ठहरा। और जहूला फिल इल्मियात, और इल्म के अंदर ये क्या ठहरा? जाहिल ठहरा। इंसान ने कबूल तो कर लिया, अल्लाह पाक ने फरमाया कि ये ज़ालिम और जाहिल है, लेकिन ये दो अल्फाज दोस्तों बज़ाहिर मजम्मत के लगते हैं, लेकिन हकीकत ये है कि ये इंसान को मुमताज़ करने के लिए, इसलिए कि जुल्म ये अदल की ज़िद है। किसकी ज़िद है? अदल की ज़िद है। तो जुल्म के लिए ज़रूरी है कि वहाँ अदल की सलाहियत मौजूद हो, जब ही इंसान ज़ालिम कहलाएगा ना। मालूम हुआ कि इंसान में किसकी सलाहियत है? अदल की सलाहियत मौजूद है। और जहल ये इल्म की ज़िद है, तो जहल उसी सूरत में होगा जबकि इल्म की सलाहियत मौजूद हो। तो इंसान की तारीफ़ लतीफ़ अंदाज में है कि ये इंसान वो है कि जिसमें फ़ी नफ़्सी ही अदल का वस्फ भी मौजूद है, और जिसमें फ़ी नफ़्सी ही इल्म का वस्फ भी मौजूद है। लियुअज़्ज़िब अल्लाहुल मुनाफ़िक़ीन वल मुनाफ़िक़ात, लिखें अंजाम तकलीफ़। इस मुकल्लफ बनने का अंजाम और नतीजा क्या हुआ? ज़ाहिर सी बात है कि कुछ ने उस पर अमल किया, कुछ ने नहीं किया, ताकि अल्लाह पाक अज़ाब दे दे मुनाफिक मर्दों को और मुनाफिक औरतों को। इनके नीचे लिखें बवजह अमानत को ज़ाया करने के, बवजह अमानत को। वलमुशरिकीन वलमुशरिकात, और मुशरिक मर्दों को, मुशरिक औरतों को। वयतूबल्लाहु अलल मुमिनीन वलमुमिनात, और ताकि अल्लाह पाक तौबा कबूल फरमा ले, या तर्जुमा है अल्लाह पाक मुतवज्जे हो जाएं ईमान वाले मर्दों और ईमान वाले औरतों की तरफ। इसके नीचे लिखें बवजह अमानत की हिफाजत करने के, उन्होंने अमानत को ज़ाया किया, इन्होंने अमानत को महफूज किया। वकान अल्लाहु गफूर रहीमा, अल्लाह ताला की ज़ात बख्शने वाली रहम करने वाली है। ये सूरतुल अहज़ाब दोस्तों ख़त्म हो गई, आगे कौन सी सूरत है? सूरह सबा। सूरतुस सबा का इससे रब्त क्या है, और सूरतुस सबा का खुलासा क्या है?
खोल दें दोस्तों, रब्त सूरह सबा ब सूरह अहज़ाब नज़र आ रहे, दो रब बयान फरमा रहे हैं। नंबर एक, सूरह अहज़ाब के आखिर में अमानत का बयान था, इस सूरत की इब्तिदा में अमानत के जुज़्वे आज़म यानि तौहीद का बयान है। नंबर दो, दूसरा रब वहुवर रहीमुल गफूर को है, किससे, वकान अल्लाहु गफूरर रहीमा। खुलासा सूरह सबा दस बातें। नंबर एक, मरकज़ी मजमून नफ़ी शफाअत कहरिया है। नंबर दो, तौहीद पर चार दलाइल अक्लिया। नंबर तीन, एक दलील नकली। नंबर चार, एक दलील वही। नंबर पाँच, चार शुबहात का इजाला। नंबर छः, आठ तुरुखाए तबलीग यानि तबलीग के आठ तरीक़े। नंबर सात बशारात। नंबर आठ तकवीफ़ात। नंबर नौ जजरात। नंबर दस शिकवे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी के नीचे लिखे दावा, तमाम तारीफ़ें ख़ास है लिल्लाह, अल्लाह ही के लिए। इसके नीचे लिखे फ़िलहाल, फिल इस वक्त भी तमाम तारीफ़ों की के लायक ज़ात किसकी है, अल्लाह की। अल्लज़ी लहू मा फिस समावाति व मा फिल अर्ज़, लिखे दलील अक्ली। नंबर एक, उसी ज़ात के लिए है जो कुछ आसमानों में और जो कुछ ज़मीन में है। वलहुल हम्दु फिल आखिरा, और उसी के लिए तारीफ़ ख़ास है फिल आखिरते, आखिरत में भी। नीचे लिख के फिल माल, फिल माल हर ज़माने में तारीफ़ अल्लाह के लिए। वहुवल हकीमुल खबीर, अल्लाह की ज़ात हिकमत वाली खबरदार है। यालमु मा यलिजु फिल अर्ज़, वो जानता है जो चीज़ ज़मीन में दाखिल होती है, अंदर जाती है। और वमा यखरुजु मिन्हा, और जो ज़मीन से निकलती है, उगती है। वमा यन्ज़िलु मिनस समाई, और जो आसमान से उतरती है। वमा यारुजु फ़ीहा, और जो आसमान की तरफ चढ़ती है। वहुवर रहीमुल गफूर, वही ज़ात रहमत रहम करने वाली बख्शने वाली है। वक़ाल लवीन कफरू, लिखे शिकवा, काफिर कहने लगे कि ला तीनस साआ, हम पर क़्यामत नहीं आएगी, ऐसे ही बातें नहीं आएगी। कुल, लिखें जवाब शिकवा, आप इनसे कह दीजिए बला क्यों नहीं। वरब्बी, मेरे रब की कसम, लतअतियन्नकुम, तुम पर ज़रूर भी ज़रूर क़्यामत आएगी। आलिमिल ग़ैबी, एक दलील अक्ली नंबर दो, दलील अक्ली नंबर दो, आलिमिल ग़ैबी, और मेरा रब कौन है जो कि गैब को जानने वाला है। ला याज़ुबु अन्हु मिस्क़ालु ज़र्रा, पोशीदा नहीं है उससे ज़र्रा बराबर चीज़ भी, ना आसमानों में न ज़मीन में। वला असग़र मिन ज़ालिका वला अकबरा, न उस ज़र्रे से कोई छोटी चीज़ न बड़ी चीज़। ज़ालिका के नीचे लिख के ज़र्रे से, कोई चीज़ उससे पोशीदा नहीं। इल्ला फ़ी किताबिन मुबीन, मगर ये कि सब का सब लोहे महफूज में है। लियजज़ील लज़ीना, लिखे हिकमत वुकूए क़ियामत, ताकि अल्लाह ताला बदला दे उनको जो ईमान लाए और नेक आमाल किए। उलाइका लहुम मग़फ़िरतुन व रिज़्क़ुन करीम, इन्हीं लोगों के लिए बख्शिश है और इज़्ज़त वाली रोज़ी है, इज़्ज़त वाली रोज़ी है। वल्लज़ीन सअऊ फ़ी आयातिना, लिखे तख़वीफ़ उख़रवी, वो लोग जो कोशिश करते हैं, फ़ी आयातिना, लिखे फ़ी इब्ताल आयातिना, इब्ताल को महज़ूफ़ निकालें, वो लोग जो कोशिश करते हैं हमारी आयतों को बातिल करने में। मुआजिज़ीना, हराने के लिए, क्या करने के लिए, हराने, ताकि अल्लाह पाक को हरा दे। उलाइका लहुम अज़ाबुम मिन रिज़्ज़िन अलीम, उनके लिए अज़ाब है मिन रिज़्ज़िन अलीम, सख्त दर्दनाक अज़ाब, सख्त दर्दनाक अज़ाब। वयरल्लज़ीना ऊतुल इल्म अल्लज़ी उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिका हुवल हक़्क़, लिखे दलील नकली अज़ उलमाए अहले किताब, दलील नकली। यरा के नीचे लिखे फ़ेल, अल्लज़ीना के नीचे लिखे फ़ाइल, आगे अल्लज़ी उन्ज़िला के नीचे लिखे मफ़ऊल अव्वल, अल्हक़ के नीचे लिखे मफ़ऊल सानी, हुआ के नीचे लिखे ज़मीर फ़सल, तरकीब भी मसला हल हो जाएगा। वयरल्लज़ीना ऊतुल इल्मा,
और जानते हैं, यरा यालमु के माने में दोस्तों, और जानते हैं वो लोग जिनको इल्म दिया गया। क्या दिया गया? इल्म। इससे मुराद अहले किताब के उलमा है। वो क्या जानते हैं? अल्लज़ी उन्ज़िला इलैका मिन रब्बिका, के जो कुछ आप पे आपके रब की तरफ से उतारा गया, हुवल हक्का, वो क्या है? बरहक है। बात समझ। से शख्स पर युनब्बिउकुम, जो तुम्हें कहता है, कि इज़ामुज़्ज़िक्तुम कुल्ला मुमज़्ज़िक़, जानबूझ के। क्या उसने अल्लाह पे जानबूझ के झूठ बांध दिया? अम बिही जिन्ना, या उसको जुनून लायक है? बलिल्लज़ीना, नहीं है, इला उस चीज़ को, मा बैना अयदीहिम, जो इनके सामने है, लेकिन आसमान, वमा खल्फहुम, और जो इनके पीछे है, नीचे क्या लिखेंगे? ज़मीन। उसी की वजाहत की, जो इनके सामने है और जो इनके पीछे है, मिनस समू करने वाला है। वलकद आतैना दाऊद मिन्ना फजला, लिखे अब्द मुनीब के नमूने, व इजाला शुबह नंबर एक। इजाला शुबह नंबर एक, एक तो अब्द मुनीब, वो बंदे जो अल्लाह की तरफ लौटते हैं, उनकी दो मिसालें अल्लाह पाक देंगे, और फिर अनीत की मिसाल आगे देंगे, और इजाला शुबह नंबर एक भी है दोस्तों। शुबह असल में ये होता था कि भई इस दुनिया में भी बाज़ लोग ऐसे गुजरे जिनकी बड़ी बड़ी बादशाहत थी, बड़े बड़े कमालात थे, है ना, तो वो उनके पास कैसे थे? तो अल्लाह ने फरमाया, वो हमने दिए उनको, वो उनके ज़ाती नहीं थे, हमने दिए। वलकद आतैना दाऊदा मिन्ना फजला, यकीनन हमने दाऊद अलैहिस्सलाम को अपनी तरफ से फजीलत दी, मकाम दिया। किस तरह? कि या जिबालो, या जिबालो से पहले निकालें कुलना, कि हमने कहा या जिबालो, या जिबालो के नीचे लिखें नेमत नंबर एक। हम कहते ए पहाड़ों, अव्वी भी माहू व तयर, तुम भी उनकी मुआफ़त करो, और परिंदे भी, और परिंदे भी। किस तरह मुआफ़त करो? यानी उनके साथ साथ ज़बूर की तिलावत करो। तो जब ये ज़बूर पढ़ते थे तो पहाड़ भी पढ़ते थे, परिंदे भी पढ़ते थे। ये मुआफ़त अल्लाह के हुक्म से हो रही थी, कोई उनका ज़ाती इख्तियार नहीं था। व अलन्ना, लिखे नेमत नंबर दो, और हमने उनके लिए नरम कर दिया था लोहे को। अब लोहा तो सख्त है ना, लेकिन जब दाऊद अलैहिस्सलाम के हाथ में आता तो जिस तरफ चाहते उसको मोड़ लेते। अनअमल साबिगातिन, अन से पहले भी कुलना निकालें, वकुलना, और हमने कहा अनअमल साबिगातिन, कि आप बनाइए साबिगात, मुकम्मल ज़िरहें, मुकम्मल ज़िरहें। वक़द्दिर फ़िस्सर्दे, और अंदाज़े से कड़िया जोड़ दें। अंदाज़े से ज़िरे जो होते हैं, ये लोहे की कड़ियाँ आपस में जोड़ी जाती है, तो ये बड़ी महारत और फनकारी चाहती है। तो अंदाज़े से इनकी कड़ियाँ जोड़े। वामलू सालेहा, और नेक आमाल करते रहे। इन्नी बिमा तअमलून बसीर, बेशक आप जो करते हैं मैं उसको देख रहा हूँ। वली सुलेमाना, वाव के बाद महजूफ निकाले सखरना, और लिखे इजाला शुबह सानी। दूसरा शुबह ये था कि भाई सुलेमान अलैहिस्सलाम तो हुक्म चलाते थे हवाओं पे, तख्त पे, फलां पे, फलां पे, तो मतलब वो भी बादशाह है इस दुनिया के। तो अल्लाह पाक ने फरमाया ये सब भी हमने उनको दिया, उनका ज़ाती नहीं। और मुसख़र किया हमने सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए अर्रीहा, किसको? हवा को। लिखे नेमत नंबर एक। कैसे मुसख़र किया? कि गुदुवुहा शहरुन, गुदुवुहा, उसके सुबह का चलना शहरुन, लिखे ऐ मसाफत शहरिन, शहर से पहले महजूफ क्या निकलेगा? बस सुबह के वक्त जो हवा चलती थी उनके तख्त को लेकर, तो सुबह से शाम तक इतना सफ़र तय कर लेती थी जितना कि एक महीने में होता है। वरवाहुहा शहरुन, और उन उस हवा के शाम का चलना वो भी एक महीने की मसाफत के बराबर था। व असल ना लहू, नेमत नंबर दो, और हमने बहा दिया उनजिग, मन से पहले महजूफ निकालें कुलना, क्या निकालें? और हमने ये भी कह रखा था कि मैं यजिग मिनहुम,
इन जिन्नात में से जो सरताबी करे यानि कोताही करे जो भी अन अम्रिना हमारे हुक्म को पूरा करने से, तो नुज़िक़ुहु मिन अज़ाबि सईर हम उसको चकाएंगे जहन्नम का अज़ाब। यामलून लहू लिखे बयान मसनूआत, चूँकि जिन्नात की ताकत तो बड़ी होती है ना, तो ये क्या क्या चीज़ें बनाते थे सुलेमान अलैहिस्सलाम के लिए, फरमाया यामलून लहू मा यशाओ ये बनाते थे उनके लिए जो वो चाहते। वो कहते ये महल बनाओ, महल बनाया, ये मस्जिद बनाओ तो मस्जिद बनाई, तो उनके लिए बनाते थे जो वो चाहते थे। मिम महारीबा, महारीब बड़ी इमारतें या बड़े किले, व तमासीला और मूर्तियाँ या बड़े बड़े नक्शे, बात समझ गए, और वजिफानिन और इतने बड़े बड़े प्याले बनाते थे, कल जवाबी जैसे कि हौज के बराबर बड़े बड़े प्याले थे, व कुदूर इर्रासियात और ऐसी देगें होती थी रासियातिन जो के टिकी हुई थी, हर वक्त टिकी हुई थी यानी जुड़ी हुई। आपने देखा होगा बाज देगें, ये नहारी बनाने वाले जो होते हैं नीचे गड़ी हुई होती है, देखा है ना, तो वो मुस्तकिल अंदर गड़ी हुई है, हर वक्त चूल्हे पर वो लगी हुई है, वो उतरती नहीं है। तो इतनी बड़ी बड़ी देगें थी कि वो मुस्तकिल टिकी हुई थी। एमलू इससे पहले कुल ना निकाले, ये सारे इनामात हमने इनको दिए और कहा कुल्ला एमलू आल दाऊद शुक्रा, ए दाऊद के घर वालों तुम शुक्रगुजारी का अमल इख्तियार करो, शुक्रगुजार लिखे तलकीन शुक्र। आगे फरमाया वकलील उम्मिन इबादी शकूर, मेरे बहुत ही कम बंदे शुक्रगुजार हैं, ज़्यादा नहीं। फलम्मा कज़ैना अलैहिल मौत लिखे इज़ाला शुबह सालिस, तीसरे शुबे का इजाला। तीसरा शुबा ये था कि आप कहते हैं कि सिर्फ़ अल्लाह पाक गैब को जानते हैं, जबकि हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम को भी बहुत सारी बातें इस तरह पता थी, तो मतलब वो भी क्या इल्म गैब जानते थे? तो अल्लाह पाक ने फरमाया नहीं, वो बिल्कुल भी इल्म गैब नहीं जानते थे और न जिन्नात इल्म गैब जानते थे, इसलिए कि मुशरिकीन ये तसव्वुर करते थे कि जो जिन्नात होते हैं ना शयातीन, ये हमारे पास जो ख़बरें लाते हैं तो इनको कुछ गैब की बातों का इल्म है। तो अल्लाह पाक ने फरमाया ये तो इतने लाइल्म है कि सुलेमान अलैहिस्सलाम को इंतकाल हुए एक साल गुज़रा और वो लाठी पर टेक लगाकर ऐसे इंतकाल हुआ कि इनको लगता था जैसे वो हमें देख रहे हैं, लेकिन एक साल तक लाठी पर टेक लगाकर खड़े रहे, जिन्नात काम करते रहे। जब दीमक के कीड़े ने उस लाठी को खा लिया और वो गिर पड़े, उन्होंने कहा ओहो ये तो इंतकाल कर गए थे, हम वैसे ही काम में लगे हुए थे, समझ गए। तो उस दिन जिन्नात को अंदाज़ा हुआ कि हमारे पास कोई गैब नहीं है, कुछ भी नहीं है। फलम्मा कज़ैना अलैहिल मौता, जब हमने फैसला कर दिया अलैहि के नीचे लिख के सुलेमान अलैहिस्सलाम, उनके लिए मौत का फैसला कर दिया, मा दल्लहुम अला मौते, तो नई रहनुमाई की हम उन जिनों की, अला मौती ही उनकी मौत पर, इल्ला मगर किस चीज़ ने, दाबतुल अर्ज एक कीड़े ने जो कि घुन का था, घुन लेकिन यानि दीमक, दीमक का कीड़ा, कौन सा कीड़ा, अर्ज से मुराद यहाँ ज़मीन नहीं है दोस्तों, अर्ज से मुराद ये मखसूस कीड़ा है दीमक। किस तरह उस कीड़े ने रहनुमाई की कि तकुल मिनसा आता, कि वो खा रहा था उनकी आसा को, लाठी को खा रहा था। अब दीमक तो अंदर लग जाती है ना, आहिस्ता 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 फैलती है, तो वो उसकी लाठी को खा रही थी। फलम्मा खर्रा लिखे हिकमत इख्फाए मौत, हिकमत इख्फा, इख्फा कहते हैं छुपाने को। फलम्मा खर्रा जब वो गिर पड़े, तबय्यनत अल-जिन्नु तब जिन्नात ने जाना, अल्लौकानु यालमून अल-गैबा के अगर वो गैब जानते, मालबिसू फिल अज़ाबिल मुहीन तो न रहते इस जिल्लत के अजाब में। एक साल वो काम करते रहे गधों की तरह लगकर और यही सोचते रहे कि सुलेमान अलैहिस्सलाम हमें सामने से देख रहे हैं, हालांकि वो दुनिया से जा चुके थे, लेकिन ये सरकश लोग थे, ये काम नहीं करते थे फिर तो, लिहाजा अल्लाह पाक ने उनको इस कैफियत में खड़ा कर दिया कि आप इनके सर पे खड़े रहें ताकि ये काम पूरा हो जाए। काम हो गया ख़त्म। लक़द कान लिसबइन,
لکھے منیبین کے بعد غیر منیبین کا بیان. لقد کان لسبئن, تحقیق کے تھا سبا والوں کے لیے, قوم تھی دوستو قوم. حاشیے پر لکھا ہے کہ یمن کا جو دارالحکومت ہے صنعاء, اس سے کچھ فاصلے پر ایک شہر تھا مآرب, مآرب, اور اس میں ایک قوم آباد تھی, وہ قوم کیا کہلاتی تھی, قوم سبا کہلاتی, اور یہ بہت ہی خوبصورت اور ہر اعتبار سے موافق اور خوشگوار شہر تھا, اور اس کی خوشبوئیں جو ہے وہ مسافروں تک آتی تھی, اتنی یعنی طویل و عریض فاصلے تک اس کے اثرات پھیلے ہوئے تھے. تو اللہ پاک نے فرمایا کہ تحقیق ان قوم سبا کے لیے, فی مساکنہم, ان کے اس علاقے میں, اس وطن میں, آیتن, نشانی ہے, عبرت کی نشانی ہے. کس طرح؟ جنتانی, جنتانی سے پہلے ہیا محذوف نکالیں, ہیا. فرمایا یہ باغوں کی دو قطاریں ہیں, جنتان کا ترجمہ لکھیں, باغوں کی دو قطاریں, قطار ایک دائیں ہوتی ہے ایک بائیں ہوتی ہے, تو باغات کی دو قطاریں تھی. جنتان کے نیچے لکھے نعمت نمبر ایک, ای یمین و شمال, ایک دائیں جانب ایک بائیں جانب. کلو, اس سے پہلے قل نہ نکالے, اور ہم نے کہا کہ کھاؤ پیو, من رزق ربکم, اپنے رب کے دیے ہوئے رزق میں سے, واشکروا لہ, اور اسی کا شکر ادا کرو, بلدتن طیبتن, پاکیزہ شہر ہے, اور ورب غفور, اور مہربان رب ہے, پاکیزہ شہر ہے اور مہربان رب ہے, یعنی ظاہری اور باطنی دونوں انعامات تمہیں ملے ہوئے ہیں. لیکن فاعرضوا, انہوں نے کیا کیا, اعراض کیا. کہتے ہیں ان کے پاس 13 انبیاء گئے ہیں اللہ پاک کی طرف سے, تفسیر مظہری کا حوالہ ہے, 13 انبیاء اس قوم کی طرف گئے ہیں, لیکن فاعرضوا, انہوں نے کیا کیا, اعراض کیا. فارسلنا علیہم, لکھے انجام اعراض, بس کیا کیا ہم نے, فارسلنا علیہم, ہم نے ان پر بھیج دیا, سیل العرم, ڈیم کا سیلاب. سیل کہتے ہیں سیلاب کو, جو پانی کی بہت بڑی مقدار, اور عرم یہ کہتے ہیں ڈیم. ڈیم جانتے ہیں نا, آج کل پوری دنیا میں نظام ہے کہ پانی کو سٹور کرنے کے لیے ڈیم بنائے جاتے ہیں, اور موسم کے اعتبار سے کبھی اس کے دروازے کھول دیتے ہیں کبھی اس کو بند کر دیتے ہیں. تو ایک ڈیم تھا ان کی قوم پر, تو کیا ہوا, اللہ پاک نے وہ ڈیم کا پانی ان پر کھول دیا. وَبَدَّلْنَاهُمْ بِجَنَّتَيْهِمْ جَنَّتَيْنِ, اور ہم نے ان کے وہ دو رویہ جو باغات تھے نا, دو رویہ دو قطاروں والے, اس کے بدلے میں ہم نے ان کو دو اور قسم کے باغات دے دیے. وہ قیمتی باغات تو گئے نا قدری کی, اس کے بدلے میں دو اور قسم کے باغات آ گئے. وہ کیسے تھے, زواتی اکل خمتن, بدمزہ پھل والے. زواتی کہتے ہیں والے, اکل پھل, خمتن بدمزہ, بدمزہ پھلوں والے باغات, و اصل, اور جھاؤ کے درخت. جھاؤ یعنی آسان الفاظ میں اسے کیکر کی جاڑیاں ہیں, اور وشیء من سدر قلیل, اور کچھ تھوڑی سی مقدار میں بیر. بیر نہیں ہے, بیر بس, یہ شاید کچھ کام کی چیز تھی, باقی تو کچھ بھی نہیں تھا. ذالک جزیناہم بما کفروا, لکھے سبب عذاب, یہ بدلہ ہم نے ان کو کیوں دیا. فرمایا بما کفروا, بسبب ان کی ناقدری کے, ناشکری کے. وہل نجازی الا الکفور, اور ہم اس طرح کا بدلہ نہیں دیتے مگر بڑے ناشکروں کو. وجعلنا بینہم وبین القرى التی, لکھے نعمت نمبر دو, دوسری نعمت اس قوم سبا پر کیا تھی. فرمایا ہم نے بنا رکھے تھے ان کے درمیان, اور وبین القرى, اور اس علاقے کے درمیان, التی بارکنا فیہا, جس کو ہم نے بابرکت بنایا. بارکنا کے نیچے لکھے شام و صنعاء کے علاقے, شام و صنعاء کے علاقے. تو ہم نے بنائے تھے ان کے درمیان قرن ظاہرہ, آباد گاؤں, آباد گاؤں. وقدرنا فی السیر, اور مقرر کر دی تھی ہم نے اس میں منزلیں. اب دیکھیں ایک شہر سے دوسرے شہر تک عام طور پہ درمیان میں کیا ہوتا ہے,
वीरानी होती है, बेआबादी, और ये एक मुश्किल चीज़ है कि भाई कोई डाकू ना आ जाए, कोई परेशानी। इन पर अल्लाह ने इतनी मेहरबानी की कि जो इनका इलाका था ना कौम सबा का मआरिब, इन में और शाम के इलाके के दरमियान जितना फासला था वो भी मुस्तकिल छोटे छोटे आबाद गांव बने हुए थे। तो चलने फिरने वाले को कोई अजनबियत और मानुसियत नहीं होती थी उसमें। तो ये तो नेमत थी ना, नेमत थी ना ये तो। लेकिन इन्होंने क्या कहा, अल्लाह पाक ने इनसे फरमाया था सीरू फिया लयालिया, तुम इन रास्तों में रात को भी सफ़र करो, वायामन दिन में भी करो, आमिनीन अमन के साथ, कोई खौफ नहीं होगा। लेकिन फ़क़ालू लिखे कौम सबा की नाशुक्री, कहने लगे रब्बना बाइद बैना असफारिना, ए हमारे रब हमारे सफ़र के दरमियान दूरी पैदा कर दे। ये तो हर वक्त आबादी ही आबादी है, कुछ ऐसा हो कि वीराना सा हो, ऐसे खड़ूस लोग थे कि कुछ वीराना सा हो और कुछ नया नया सा हो। बाइद बैना असफारिना, हमारे सफ़रों के दरमियान दूरी पैदा कर दे। वज़लमु अनफुसहुम, अपनी जानों पर ज़ुल्म किया, फ़जअल्लाहुम अहादीस, लिखे अंजाम, अल्लाह पाक फरमाते हमने बना दिया उनको अफसाने। क्या बना दिया? अफसाने। वमज़्ज़क़नाहुम कुल्ला मुमज़्ज़क़, और उनको तितर बितर कर दिया। क्या कर दिया? तितर बितर कर, यानी इधर उधर इनको फैला दिया, मुंतशिर, कुछ नहीं पता कौन कहाँ गया, कहाँ रहा, कहाँ बसा, सब इधर उधर हो गए। इन फिजाली कला या तिल कुल्ल सब्बार इन शकूर, बेशक इसमें निशान यह है हर सबर शुक्र करने वालों के लिए। वलक़द सद्दक़ अलैहिम इब्लीस ज़न्नहू, लिखे सबब ज़लाल, तहकीक़ के सच्चा कर दिखाया अलैहिम इन पर, अलैहिम के नीचे लिखे बनी आदम, इस बनी आदम पर सच्चा कर दिखाया इब्लीस हो, इब्लीस ने ज़न्नहू अपना दावा, इब्लीस ने कहा था ना कि मैं पूरी कोशिश करूंगा, दाव लगाऊंगा कि इनको गुमराह कर दूं। तो ये वो तबके के लोगों का तस्किरा है कि जिनके बारे में इब्लीस ने अपना दावा क्या किया, सच्चा कर दिखाया। फत्तबऊहु इल्ला फरीकम मिनल मुमिनीन, बस इन लोगों ने इब्लीस की इत्तबा की जो इस किस्म के लोग हैं। हाँ, इल्ला फरीकम मिनल मुमिनीन, सिवाय ईमान वालों के एक तबके के, वो इब्लीस के जाल में नहीं आया। वमा कान लहू अलैहिम मिन सुल्तान, लिखे हिकमत तसलीत शैतान, हिकमत तसलीत, तसलीत कहते हैं मुसल्लत करना, गलबा देना। अल्लाह पाक ने शैतान को इंसानों के इतने बड़े तबके पर मुसल्लत क्यों किया, ये ताकत क्यों दी? अल्लाह पाक फरमाते हैं इसमें भी हिकमत है। वमा कान लहू अलैहिम मिन सुल्तान, शैतान के पास बनी आदम के ऊपर कोई गलबा नहीं है कि वो ज़ाती तौर पर कोई गलबा रखता है उन पर, लेकिन हम उसको ये मौका क्यों दे देते हैं? इल्ला लिनालमा, मगर ये कि जान ले, यानी जाहिर कर दें हम, मैं युमिनु बिल आखिरत मिम्मन हुआ मिन्हा फी शक, के कौन आखिरत पर ईमान रखता है इन लोगों में से और कौन इस बारे में शक में पड़ा हुआ है। भाई फ़र्क भी तो मालूम करना है ना कि पक्का कौन है और कच्चा कौन है, और इस फ़र्क के लिए जो बुनियादी किरदार है वो शैतान है, कि वो आता है और जो उसकी दुम पकड़ लेता है तो मतलब वो कच्चा है, और जो उसको मुंह पे मुक्का मार देता है ये क्या है? पक्का है। वरब्बुका अला कुल्ली शैइन हफीज़, और आपका रब हर चीज़ की हिफाजत करने वाले। कुल उद्उ लदीना, लिखे चौथे शुबे का जवाब, चौथा शुबा ये था कि बाज़ नेक लोगों को भी माबूद बनाया गया, कल मलाइकते जैसे कि फरिश्ते वगैरह, तो उस पर क्या कहा जाएगा? अल्लाह पाक ने फरमाया उद्उ लदीना ज़अमतुम मिन दूनिल्लाह, पुकारो उनको जिन्हें तुमने गुमान कर रखा है अल्लाह के अलावा, नीचे लिखे यानि फरिश्ते, यानि उनको पुकारो। ला यमलिकून मिसकाल ज़र्रतिन फिस समावाति वला फिल अर्ज़, वो इख्तियार नहीं रखते ज़र्रा वज़न बराबर भी ना आसमानों में ज़मीन में। वमा लहुम फीहिमा मिन शिर्किन, और न उन फरिश्तों की उन आसमानों ज़मीनों में कोई शिरकत है कि उन्होंने भी कोई हिस्सा लिया हो। वमा लहुम मिनहुम मिन ज़हीर, और न वो अल्लाह पाक के कुछ मददगार हैं।
ज़हीर किसको कहते हैं? मददगार। वला तनफ़ाउ शफ़ातु इंदहू, और न अल्लाह के सामने किसी की सफारिश फ़ायदा दे सकेगी, किसी की सफारिश भी नहीं। इल्ला लिमन अज़न अला, सिवाय उसके जिसे अल्लाह पाक इजाज़त दे दे। हत्ता इज़ा फुज़िअ अन क़ुलूबिहिम, लिख के इज़्ज़े मलाइका, इज़्ज़े। तुम कहते हो कि जी फरिश्तों को माबूद बना लिया, फरिश्ते बड़े नूरानी अनवारात वाले मुकर्रबीन हैं, तो उनको भी बुला सकते हैं, पुकार सकते हैं। अल्लाह पाक ने फरमाया, हम तुम्हें फरिश्तों की हालत बता देते हैं जो मेरे सामने होती है। हत्ता इज़ा फुज़िअ अन क़ुलूबिहिम, यहाँ तक कि जब घबराहट दूर होती है उनके दिलों से। फुज़िअ के क्या माने? घबराहट दूर होना। जब आसमानों में अल्लाह पाक कोई फैसला फरमाते हैं ना दोस्तों, आसमानों में, तो वो फैसला इतना बारौब होता है, इतना ज़ोरदार होता है कि फरिश्ते भी उसकी ताब नहीं ला सकते कि अल्लाह पाक ने क्या फरमाया। तो जब वो फैसला नाफिज हो रहा होता है तो हर एक पर एक खौफ होता है कि पता नहीं हमारे लिए कोई बात आ रही है, तो सब एक खौफ में होते हैं। लेकिन जब वो बात ख़त्म हो जाती है तब जाके आहिस्ता आहिस्ता इनकी घबराहट क्या होती है? दूर होती है। तो अल्लाह पाक ने फरमाया, ये तो इतने आजिज़ हैं कि जब इनके दिलों से वो घबराहट दूर होती है, कालू, लिखे नीचे वाले फरिश्ते, हर आसमान पे फरिश्ते हैं ना, तो नीचे वाले फरिश्ते ऊपर वालों से पूछते हैं, माज़ा क़ाल रब्बुकुम, आपके रब ने क्या कहा, कौन सा हुक्म आया है? क़ालुल हक़्क़ा, वो कहते हैं, बाबा ये छोड़ो बस ये कि जो आया हक आया है, तफसीलात में मत जाओ अभी, जो आया है हक आया है। वहुवल अलीयुल कबीर, वही ज़ात आली शान है, अज़ीमुश शान है। कुल मैयर ज़ुकुकुम, लिखे दलील अक्ली एतराफ़ी नंबर तीन, आप कह दीजिए कौन तुम्हें रिज़्क़ देता है आसमानों में और ज़मीन में। कुलिल्लाह, आप कह दीजिए कि अल्लाह ही है। व इन्ना औ इय्याकुम, लिखे तरीक़े तबलीग नंबर एक, नंबर एक, और बेशक मैं या तुम लोग, दोनों में से कोई एक होगा, लाला हुदन, जो हिदायत पर है या खुली गुमराही पर है, है ना? या तो मैं हिदायत पर हूँ और तुम गुमराही पर, और अगर तुम हिदायत पर हो तो फिर मैं गलत हूँ। कुल ला तुसअलूना, लिखे तरीक़े तबलीग नंबर दो, आप कह दीजिए ला तुसअलूना अम्मा अजरमना, तुमसे नहीं पूछा जाएगा हमारे जुर्म के बारे में। वला नुसअलु अम्मा तअमलून, और न हमसे पूछा जाएगा जो तुम करते हो। कुल यजमाउ बैनना रब्बुना, तरीक़े तबलीग नंबर तीन, कह दीजिए कि हमारा रब हम सबको जमा करेगा। सुम्मा यफ्तहु बैनना बिलहक़्क़, फिर हमारे दरमियान फ़ैसला करेगा बिल्कुल ठीक ठीक। वहुवल फत्ताहुल अलीम, और वही फ़ैसला करने वाला जानने वाला है। कुल अरूनी लजीना, लिखें समरा दलाइल, आप कह दें इनसे अरूनी लजीना अलहक तुम बिही शुरका अकल्ला, ज़रा मुझे दिखाओ तो सही, अलजीना वो जिनको तुम मिलाते हो, अलहक तुम जिनको तुम मिलाते हो बिही अल्लाह के साथ, शुरका शरीक बनाकर मुझे भी दिखाओ। कल्ला, हरगिज़ नहीं, बल हुवल्लाहुल अज़ीज़ुल हकीम, बल्कि अल्लाह की ज़ात ही गालिब हिकमत वाली है। वमा अरसल्लाका इल्ला काफ़तन लिन्नास, लिखें तौहीद के बाद रिसालत का बयान। ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको नहीं भेजा इल्ला काफ़तन लिन्नास, मगर पूरी इंसानियत के लिए। काफ़तन के नीचे लिखे हाल मुकद्दम, लिन्नास वो ज़ुल्हाल मुअख्खर है, हाल मुकद्दम लिन्नास, पूरी इंसानियत के लिए भेजा। बशीरा व नज़ीरा, खुशखबरी सुनाने वाला और डर सुनाने वाला बना के। वलाकिन अक्सर अन्नास ला यालमून, लेकिन ज़्यादातर लोग नहीं जानते। वयकूलून, लिखे शिकवा, कहते हैं ये वादा कब पूरा होगा अगर तुम सच्चे हो। कुल, जवाब शिकवा, आप कह दीजिए लखुम मीआदु यौमिन, तुम्हारे लिए एक दिन वक्त मुकर्रर है। एक दिन क्या है? वक्त मुकर्रर है। ला तस्तअखिरून अन्हु सआ, तुम उससे एक घड़ी न पीछे हट सकोगे। वला तस्तक़दिमून, ना आगे बढ़ सकोगे। वक़ाल अल्लज़ीन कफ़रू, लिखे शिकवा, काफिर कहने लगे लन नुमिन बिहाज़ल क़ुरआन वला बिल्लज़ी बैन यदै,
हम तो हरगिज़ न इस कुरान पर ईमान रखते हैं और न इन किताबों पर जो इससे पहले गुजर गई, हम तो किसी को भी नहीं मानते, काफिरों ने कहा। वलौ तरा, लिखें जवाब शिकवा, फरमाया ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, वलौ तरा, जब आप देखेंगे ना, इज़ ज़ालिमूना, कि ये जुल्म करने वाले मौकूफून इंद रब्बिहिम, अपने रब के सामने खड़े होंगे, किस हालत में, कि यरजिउ बाज़ुहुम इला बाज़िन, कि आपस में एक दूसरे पर रद्द कर रहे होंगे, वो कहेगा तुमने मुझे गुमराह किया, वो कहेगा तुमने ऐसा किया, एक दूसरे पर रद्द कर रहे होंगे। यरजिउ बाज़ुहुम इला बाज़िन अल-क़ौल, बात को एक दूसरे पर लौटा रहे होंगे। यकूलु अल्लज़ीना, लिखे तफसील मुकालमा, तफसीलें, ये बातचीत किस तरह होगी इन काफिरों की आपस में क़यामत के दिन। फरमाया यकूलु अल्लज़ीना इस्तुज़ईफू, कहेंगे वो लोग जिन्हें कमज़ोर बनाया गया, नीचे लिखे ताबईन, जो पीछे चलता है तो वो कमज़ोर होता है ना, वो किन से कहेंगे, लिल्लज़ीना इस्तकबरू, उनसे जिनको बड़ा बनाया, लिखे मतबूईन, ताबईन कहेंगे किन से, मतबूईन से कहेंगे, लौलान तुम लकुन्ना मुमिनीन, अगर तुम नहीं होते ना मनहूस तो हम भी आज ईमान वाले होते, लेकिन तुमने आकर बैठ कर हमें ख़राब कर दिया और हमें भी तबाह कर दिया। तो क़ाल अल्लज़ीना इस्तकबरू, लिखे जवाब मतबूईन, तो वो जो बड़े होंगे गुरु घंटाल, वो कहेंगे क़ाल अल्लज़ीना इस्तकबरू, वो लोग जिनको बड़ा बनाया गया वो कहेंगे, लिल्लज़ीना इस्तुज़ईफू, इन कमज़ोरों से कहेंगे, अनहनु सददनाकुम, क्या हमने तुमको रोका था, नीचे लिख के जबरन, ज़बरदस्ती आके तुम्हारा हाथ और मुंह पकड़ा था कि नहीं बोलना, अनिल हुदा हिदायत से, बाद इस जाकुम, इसके बाद के वो तुम्हारे पास आ चुकी हो, बल्कि हकीकत ये कि कुन तुम मुजरिमीन, तुम खुद ही मुजरिम थे, नीचे लिखे बे इख्तियारकुम, अपने इख्तियार से तुमने जुर्म किया। وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا, लिखें जरह ताबईन, ताबईन अब उन पे जिरह करेंगे, तो कहेंगे वो लोग जिनको कमज़ोर बनाया गया उनसे जिनको बड़ा बनाया गया, यानि ताबईन मतबूईन से कहेंगे, बल मकरुल लैल वन नहार, मकर के नीचे लिखें ऐ मकरुकुम फिल लैल वन नहार, मकरुकुम फिल लैल वन नहार, वजह यह है कि तुम्हारे जो रात दिन की बुरी तदबीरें थी ना, बुरी तदबीरें, कि इस्तामुरूना ना, कि तुम हमें कहते थे, अन्नकफुर बिल्लाह, के हम अल्लाह का इनकार कर दें, वनजअल लहू अंदादा, और अल्लाह के साथ शरीक ठहरा दें, वअसरुन नदामता, फिर क्या होगा, ये सब के सब नदामत को छुपाएंगे, अब आपस में लड़ाई कर रहे होंगे और देखेंगे कि ओह ईमान वाले तो हमें देख रहे हैं, उनको तो मज़ा आ रहा है, तो शर्मिंदा हो जाएंगे, तो अपनी निदामत को छुपाएंगे, लम्मा रअउल अज़ाब, जब अज़ाब को देखेंगे, वजअलनल अग़लाल फ़ी आनाक़िल लज़ीन कफ़रू, हम तौक डाल देंगे इन काफिरों की गर्दनों में, हल युज़ऊना, के नहीं बदला दिया जाएगा, इल्ला मा कानू यअमलून, मगर वही जो कुछ ये दुनिया में किया करते थे, वमा अरसलना फ़ी क़रियतिन, लिखे तसल्ली ख़ातमुल अंबिया, और हमने नहीं भेजा किसी बस्ती में, मिन नज़ीरिन, किसी डराने वाले को, इल्ला, मगर ये के, क़ाला मुतरफूहा, उस बस्ती के सरदारों ने कहा, या तर्जुमा है खुशहाल लोगों ने कहा, हमेशा रुकावट तो बड़ा तबका पहले बनता है ना, तो उस बस्ती के सरदारों ने कहा कि इन्ना बिमा उर्सिलतुम बिही काफिरून, बेशक जो कुछ देकर तुम भेजे गए हम उसका इनकार करते हैं। वक़ालू, लिखे सबब ज़लाल व शिकवा, और कहते नहनु अक्सरु अमवालं व औलादा, हम तुमसे बढ़कर हैं माल में भी और औलाद में भी, वमा नहनु बिमुअज़्ज़बीन, लिहाजा हमें तो अज़ाब नहीं दिया जाएगा। कुल, लिखे जवाब शिकवा, ए मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप इनसे कह दीजिए, इन रब्बी यबसुतुर रिज़्क़ लिमन यशाउ व यक़दिर, बेशक मेरा रब कुशादा करता है रिज़्क़ को जिसके लिए चाहे और तंग करता है, वलाकिन्ना अक्सरन्नास ला यअलमून, लेकिन ज़्यादातर लोग जानना नहीं चाहते, वमा अमवालुकुम वला औलादुकुम, और नहीं तुम्हारे ये अमवाल
और न तुम्हारी ये औलाद, बिल्लती तुकर्रिबुकुम इंदना, जो के तुम्हें हमारे करीब कर दे, जुल्फा, किस में, मर्तबे में। ये औलाद और अमवाल तुम्हें हमारे करीब नहीं कर सकते मर्तबे में, इल्ला, लेकिन असबाब क़ुर्ब, अल्लाह के क़ुर्ब के असबाब अलग हैं, सिवाय उसके के मन आमना वामिल सालिहा, जो ईमान लाए नेक आमाल किए, फौलाई का लहुम जज़ा उज़िफ़ बिमा अमिलू, तो बेशक उन्हीं लोगों को जज़ा उज़िफ़ दुगना बदला दिया जाएगा, कौन सा बदला, दुगना बदला दिया जाएगा, बिमा अमिलू बसबब उनके आमाल के, वहुम फिल गुरुफातिया मिनून, और ये लोग बाला खानों में अमन के साथ होंगे, किस में, बाला खानों में। वल्लज़ीन यसऊना, लिखे तख़वीफ़ उख़रवी, और जो लोग कोशिश करते हैं, फ़ी आयातिना, फ़ी के बाद महज़ूफ़ निकाले इब्ताले, जो लोग कोशिश करते हैं हमारी आयतों को बातिल करने में, मुआजिज़ीना, हराने के लिए, ताकि हमें आजिज़ कर दें, उलाइका फ़िल अज़ाबि मुहज़रून, यही लोग अज़ाब में गिरफ़्तार होंगे। क़ुल इन्ना रब्बी, तरगीब इन्फ़ाक बराए मोमिनीन, आप कह दीजिए कि इन्ना रब्बी अब सुतुर रिज़्क़ लिमन यशाउ मिन इबादिही व यक़दिरु लहु, बेशक मेरा रब रिज़्क़ को कुशादा करता है जिसके लिए चाहे अपने बंदों में से, व यक़दिरु लहु, और तंग करता है, वमा अनफ़क़ तुम मिन शैइन, और तुम जो कुछ भी खर्च करोगे, यानी फ़ी सबीलिल्लाह, फ़हुव युख़लिफ़ुहु, तो अल्लाह उसका इवज़ देंगे, बदला देंगे, वहुव ख़ैरुर राज़िक़ीन, वही सबसे बेहतरीन रिज़्क़ देने वाले हैं। वयोम यहशुरुहुम जमीअ, लिखे तख़वीफ़ उख़रवी, और जिस दिन अल्लाह उन सब के सब को जमा फरमाएंगे, सुम्मा यक़ूलु लिल मलाइका, फिर अल्लाह फरिश्तों से फरमाएंगे, अहा उलाई इय्याकुम कानू याबुदून, क्या ये लोग तुम्हारी इबादत करते थे, फरिश्तों से पूछेंगे, क़ालू, लिखे जवाब मलाइका, फरिश्ते कहेंगे सुबहानका अंता, सुबहानका, सुबहानका, पाक है आपकी ज़ात, अंत वली जुना, आप हमारे मालिक हैं, मिंदू निम, न के ये लोग, न के ये, हमारा इनसे क्या रिश्ता है, वास्ता है, बल्कानू याबुदून अल जिन्ना, हकीकत ये है कि ये लोग जिन्नात की इबादत करते थे, वो आके इनको वरगलाते थे और ये जानवरों की तरह उनकी बात मानते थे, अक्सरुहुम बिहिम मुमिनून, इनमें से ज़्यादातर लोग उन्हीं सरकश जिन्नात पर ईमान रखते थे। فاليوم لا يملك بعضكم لبعض نفعا ولا ضرا, बस आज के दिन उनमें से बाज बाज के लिए, आपस में एक दूसरे के लिए, न तो नफ़े का इख्तियार रखते हैं और न नुकसान का। ونقول للذين ظلموا, और हम कहेंगे जुल्म करने वालों से, ذوقوا عذاب النار, चको इस आग के अज़ाब को, التي كنتم بها تكذبون, जिसे तुम झुठलाया करते थे। وَإِذَا تُتْلَى عَلَيْهِمْ آيَاتُنَا بَيِّنَاتٍ, लिखे शिकवा, और जब इनके सामने तिलावत की जाती हमारी वाज़ह आयतें, क़ालू, तो कहते, मा हाज़ा इल्ला रजुलुन, नहीं है मगर ये ऐसा शख्स, हुज़ूर अलैहिस्सलाम से मुतअल्लिक़ कहते, ये ऐसा शख्स है, युरीदु अन यसुद्दकुम, जो चाहता है कि तुम्हें रोक दे, अम्मा उन तरीक़ों से, का नयाबुदु आबाउकुम, जिनकी इबादत तुम्हारे बाप दादा करते थे। वक़ालू, लिखे तकज़ीब क़ुरान, और ये लोग कहते थे, मा हाज़ा इल्ला इफ़्कुम मुफ्तरा, नहीं है ये किताब मगर एक गढ़ा हुआ झूठ, एक गढ़ा हुआ झूठ। वक़ाल लदीन कफ़रू लिल्हक़, लिखे इज़ाले शुबो, इज़ाले शुबा ये था कि काफिर कहते थे कि भाई ये कौन सी बड़ी बात है कि इस तरह की बातें, तो जादूगरों के पास जाओ वो भी बड़ी बड़ी बातें करते, इस शख्स ने कर दी तो क्या हुआ। उसका जवाब अल्लाह पाक ने दिया कि जादूगर जो होते हैं ना, वो ऐसे नहीं बनते, वो जंतर मंतर सीखते हैं, किसी के पास बैठते हैं और रातों को मुजाहदात करते हैं। तुम बताओ, जिस शख्स ने नबूवत का दावा किया है, 40 साल तुम में रहे, इनको कभी कोई किताब पढ़ते हुए देखा है, किसी उस्ताद के सामने बैठा हुआ देखा है, तो कैसे जादूगर होगा। और कहा काफिरों ने, लिल हक के, हक के बारे में, लम्मा जा अहम, जब हक उनके पास पहुंचा, क्या कहा, इन हाज़ा इल्ला सिहरुम मुबीन,
कहा ये तो खुला जादू है। वमा आ तैना हम लिख के जवाब शिकवा फरमाया वमा आ तैना हम मिन कुतुबिन, हमने नहीं दी इनको कोई किताब यद्रुसूना जो इन्होंने पढ़ी हो। वमा आ अरसलना इलैहिम क़ब्लक मिन नज़ीर, और न इनकी तरफ इससे पहले कोई डराने वाला पहुंचा है, कोई भी नहीं आया। वकज़्ज़बल्लज़ीन मिन क़ब्लिहिम लिख के तख़वीफ़ दुनियावी, और जुटलाया उन लोगों ने भी मिन क़ब्लिहिम जो इनसे पहले गुजरे। अल्लाह पाक ने फरमाया अगर आज तुम इनकार कर रहे हो, कोई नई बात नहीं, तुमसे पहलों ने भी जुटलाया, लेकिन एक फ़र्क है तुम में और पिछलों में, एक फ़र्क है। वो फ़र्क क्या है? वमा बलगू मिशारा मा आतेना हम, कि ये लोग उस ताकत के दसवें हिस्से को भी नहीं पहुंचते जो हमने उनको दी थी। किन को? पिछले काफिरों को। वो इनसे ताकत में कई कई गुना बढ़ करते हैं, लेकिन तकजीब की वजह से वो भी हलाक हो गए। ये तो इनके बचुंगड़े हैं, दसवें हिस्से को भी नहीं पहुंचते और कहते कि जी हम नहीं मानेंगे, तो तैयार रहे अंजाम के लिए। ये लोग नहीं पहुंचे, मेशारा का क्या तर्जुमा लिखा? उस ताकतवे दसवें हिस्से को भी, मा आतैनाहुम जो हमने उन पिछले काफिरों को दी। फकत ज़बूर रसूली, उन्होंने हमारे रसूलों को जुटलाया। फ़कई फ़कान नकीर, कैसी थी उनकी पकड़। قُلْ إِنَّمَا أَعِظُكُمْ بِوَاحِدَةٍ लिखे तरीक़े तबलीग नंबर चार, आप इनसे कह दीजिए कि मैं तुम्हें नसीहत करता हूँ बिवाहिदतिन, एक बात की। देखो एक बात बस मेरी सुन लो, अन तकूमु लिल्लाहि, ये कि तुम मुस्तईद हो जाओ। क्या हो जाओ? मुस्तईद हो जाओ या खड़े हो जाओ अल्लाह के लिए, मसना व फुरादा दो दो करके, एक एक करके। सुम्मा ततफक्करू, और फिर गौर व फिक्र करो। देखिए ना, बाज़ दफ़ा एक बात समझ में इसलिए नहीं आती कि रश होता है, मजमा होता है, तो इंसान वही बात अगर तन्हाई में बैठ के सोच ले समझ में आ जाती। बाज़ दफ़ा ये होता है कि कोई होता नहीं जिससे पूछ लिया जाए, पर मैं दो दो हो के बैठ जाओ, आपस में मशवरा कर लो, शायद तुम पे कर तो लो ना, तो क्या होगा? सुम्मत तफक करो, फिर खूब गौर व फिक्र कर लो, इसके बाद महजूफ निकालेंगे, तालमू, क्या निकालेंगे? तो तुम जान लोगे कि मा बिसाहिबिकुम मिन जिन्ना, तुम्हारे इस साथी को कोई जुनून नहीं है, नहीं है। इन हुआ इल्ला नज़ीरुल लकुम, बेशक वो तुम्हें डराने वाला है। बैन यदै अज़ाबिन शदीद, एक दर्दनाक अज़ाब से पहले। कुल मा सअलतुकुम लिख के तरीक़े तबलीग नंबर पाँच, कह दीजिए कि मा सअलतुकुम मिन अजरिन, मैं तुमसे नहीं मांगता कोई मुआवजा, अगर ऐसा है तो फहुआ लकुम, वो तुम्हारा हुआ। भाई मैंने कभी कहा कि भाई अब ताउन करें, चंदा दें, ऐसा नहीं है ना। इन अजरिया इल्ला अलल्लाह, मेरा मुआवजा तो अल्लाह के ज़िम्मे है। वहुआ अला कुल्ले शैइन शहीद, और वो हर चीज़ पर गवाह है। कुल लिखे तरीक़े तबलीग नंबर छः, आप कह दीजिए कि बेशक मेरा रब यक़ज़िफ़ो बिलहक़े, हक़ को फेंकता है, एक तर्जुमा, या हक़ को बरसाता है। क्या करता है? हक़ को बरसाता है। अल्लाहुल गुयूब, और वो गैब को, पोशीदा बातों को जानने वाला है। कुल जा अल हक़ को, तरीक़े तबलीग नंबर सात, आप कह दीजिए कि हक़ आ पहुँचा, हक आ पहुँचा। वमा युब्दिउल बातिल वमा युईद, अब न बातिल रह सकता है और न जी सकता है। ये आसान तर्जुमा है, न बातिल रह सकता है यानि फिल वक्त, और न जी सकता है कि आइंदा चल के सर उठाए, अब हक आ चुका है। और उस्ताद साहब ने जो तर्जुमा किया ये हज़रत शेखुल हिंद का है कि बातिल न करने का रहा न धरने का, न करने का न धरने का, न किसी काम का है न रखने के काबिल है, इस ख़त्म हो चुका है। कुल लिखे तरीक़े तबलीग नंबर आठ, इन जलल तो, आप इनसे कह दें कि अगर मैं गलती पर हूँ, मैं गुमराही पर हूँ, तो फ़इन्नमा अज़िल्लु अला नफ़्सी, तो बेशक मेरी गुमराही का वबाल भी मुझ पर पड़ेगा। वइन इहतदैतु,
اور اگر میں ہدایت پر ہوں تو فبما یوحی الیہ ربی، لکھے دلیل وحی نمبر ایک، اگر میں ہدایت پر ہوں تو کیوں ہوں؟ بسبب اس وحی کے جو مجھ پر میرے رب نے کی ہے. کس نے کی ہے؟ میرے رب نے کی ہے. انہو سمیع قریب، بے شک وہ سننے والا ہے اور بہت قریب ہے. ولو ترا اس فزعو، لکھے تخویف اخروی، اور جب آپ اگر ان کو دیکھ لینا اس فزعو، جب وہ گھبرا جائیں گے، کیا ہو جائیں گے؟ گھبرا جائیں گے، یعنی قیامت کے دن. انہوں نے تو آج دیکھا نہیں ہے تو بڑی بڑی ہانک رہے ہیں کہ جی عذاب کب آئے گا اور قیامت کب آئے گی، لیکن جب گھبرا جائیں گے تو فلا فوتا، تو پھر بچ نہیں سکیں گے. فوتا کے معنی یا بھاگ نہیں سکیں گے. فلا فوتا کے بعد محذوف نکالے لہم، ان کے لیے پھر بچنا بھی نہیں ہے، بھاگنا بھی نہیں ہے. وَأُخِذُوا مِن مَّكَانٍ قَرِيبٍ، اور دھر لیے جائیں گے آس پاس سے، دور سے نہیں، بہت قریب سے پکڑ لیے جائیں گے. وَقَالُوا آمَنَّا بِهِ، اور اس دن کیا کہیں گے؟ آمَنَّا بِهِ، ہی ضمیر حق کی طرف ہے، کہیں گے اب ہم حق پر ایمان لے آئے، اب ہم لے آئے. تو اللہ پاک فرمائیں گے وَأَنَّا لَهُمُ التَّنَاوُشُ مِن مَّكَانٍ بَعِيدٍ، اب کہاں ان کے ہاتھ آ سکتا ہے اتنی دور جگہ سے. سمجھے دوستو، تناوش کہتے ہیں پکڑنا یا ہاتھ آنا. کیا چیز ہاتھ نہیں آ سکتی؟ ایمان، بریکٹ میں لکھ کے ایمان. اب ایمان کہاں ہاتھ آ سکتا ہے؟ من مکانم، اتنی دور جگہ سے. کیا مطلب بابا؟ ایمان کا محل کیا تھا؟ دنیا. اور اب یہ لوگ کہاں کھڑے؟ آخرت. آخرت سے ان کا ہاتھ دنیا تک اب تھوڑی پہنچ سکتا ہے، ختم. وقد کفروا به من قبل، اور تحقیق یہ اس ایمان کا انکار کر چکے تھے، من قبل، اس سے پہلے، لکھے فی الدنیا، دنیا میں انکار کر چکے تھے. اور ویقذفون بالغیب، اور ہانکتے تھے بے تحقیق باتیں دور کی جگہ سے. یقذفون کے معنی کیا ہے؟ ہانکنا. کیا کرنا؟ ہانکنا. بالغیب، لکھیں بے تحقیق باتیں. من مکان بعید، دور کی جگہ سے. آخرت نہ دیکھی تھی نہ سمجھی تھی، کچھ نہیں تھا. کہتے تھے نہیں جی کچھ بھی نہیں، اپنی طرف سے ایک باتیں ہانک رہے تھے. وحیل بینہم وبین ما یشتہون، پس ایک پردہ حائل ہو جائے گا. ترجمے پہ غور کریں، ایک پردہ حائل ہو جائے گا ان کے درمیان. وَبَيْنَمَا يَشْتَهُونَ، اور اس چیز کے درمیان جس کی یہ خواہش رکھیں گے. اب خواہش کس چیز کی ہے؟ ایمان کی. ماں کے نیچے لکھے اس ایمان کے. تو ان کے اور ان کے خواہش والے ایمان کے مابین کیا آ جائے گا؟ پردہ آ جائے گا. كَمَا فُعِلَ بِأَشْيَاعِهِم مِّن قَبْلِ، جیسا کہ ان کے ہم خیال لوگوں کے ساتھ کیا گیا اس سے پہلے. اشیاعہم کا ترجمہ لکھ کے ہم خیال لوگ. کون سے لوگ؟ پچھلی امتوں میں بھی جو کافر اور مشرق گزرے وہ ان کے ہم خیال ہو گئے نا، ہے نا، ہم خیال لوگ تھے. تو اللہ پاک نے فرمایا ان کے ساتھ بھی یہی کچھ کیا گیا کہ وہ لوگ بھی جب اپنے انجام کو پہنچنے لگے تو کہتے تھے جی اب ہم ایمان لاتے ہیں، اب لاتے ہیں. لیکن ان کے اور ان کے ایمان میں بھی پردہ آیا. آج ان کے اور ان کے ایمان میں بھی پردہ آ گیا. انہم کانوا، لکھے سبب عذاب، بے شک یہ لوگ ایسے شک میں پڑے ہوئے تھے. مریبن، جو ان کو تردد میں ڈالنے والا تھا. کس چیز میں؟ تردد میں ڈالنے والا تھا، اس لیے ایمان سے محروم ہو گئے. چلیں بس کریں. دوستو دعا کریں.